दोस्तों ये है सैमसंग का J7 मोबाइल। अगर आप इस मोबाइल को बाई करते हैं तो आपको इसमें कौन कौन से फीचर दिए जाएंगे आज हम आपको इसका रिव्यू करके बताने वाले हैं। 5.5 इंच का आपको HD डिस्प्ले इसमें दिया जाएगा। 13 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा आपको इसमें दिया जाएगा। 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको इसमें दिया जाएगा। 3000 mAh की आपको बैटरी पावर इस मोबाइल में दी जाएगी। Exynos 7580 ऑक्टा कोर का 1.5 गीगाहर्ट्ज स्पीड वाला आपको इसमें प्रोसेसर दिया जाएगा। इस मोबाइल में आपको 1.5 GB की रैम और 16 GB की इंटरनल स्टोरेज दी जाएगी और आप इसमें 128 GB का SD कार्ड डाल सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस मोबाइल को बाई करना चाहते हैं आप फ्लिपकार्ट से इसे बाई कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं राजेंद्र सिंह। डेली अर्निंग और टेक्नोलॉजी से जुड़ी जानकारी के लिए जुड़े रहिए अपने ही यूट्यूब चैनल टेक्निकल MRD।